एक प्रभाव एक जैसे हर चीज ना पैदा है हर वस्तु का पैदा है हर माहौल का पैदा है जिस घर में कोई मौत हो गई है मर्ग हो गया है मनुख उठे बैठे मन, बैठ मन प्रभावित होता है अपने ढंग ना। जिस घर में शहनाइया वज रही ने मंगल दुनिया वज रही ने गीत खुशी के गाए जा रहे हैं मन प्रभावित होंगे कि जो निरप हो रहा है आम चंचल संदेशियां धुना अलापिया जा ने मन प्रभावित होंगे तरह तरह के पदार्थ से रस इस तो मन प्रभावित होंगे लेकिन कहने एक प्रभाव वक्त ही हों आर ही हों दायमी कभी अगर प्रभाव कहता गुरु का गुरुदा है पर यह उदों कहता है जब मन गुरुदे निकट हो पदार्थ के मन सहले सहले दे निकट हो छोटे गुरु नहीं होता कीर्तन कथा रोज का सत्संग महज इस वास्त है कि मन सहजे सहजे निकट आवे शरीर करके कई दफा अजरी में लेने और मन करके गुरु की हजूरी करे जाना बड़ी कठिन पल है इस वास्ते दो शब्द ने हाजरी भरने और गल है तो गुरु की हजूरी में चले जाना और गल है हाजरी शरीर ने भरने में, तो हजूरी साढ़े मन में जाना है अगर मन हजूरी विच नहीं गया तो कल भी अगर पातशाह की रचना तो निकल गया कि आजर गैराजर गैराजर आजर तन करके मौजूद से मन नेड़े नहीं आ सकता तो अब तुम तो मन बहुत नेड़े लेने समझा है दरअसल धर्म की सारी शिक्षा इच्छा मन समझा लिये गुरु के नेड़े आज स्वास्थ्य भी लिया है तो अब सा गुर मर्यादा संकट बच्च है भगत नामदेव जी महाराज का एक वाक है कि साहेब संकट तेवक बजे किरण ताल में जुड़े दो पुल लगे साधक मालिक गुरु अगर संकट देख है तो जरा सेवक है वो आप पदी है न है गुरु ही संकट है कि साथ रहे तो कि करना है क्षमा तो करनी ज़्यादा ज़्यादा गुरु संकट आया बथेरिया ने बदावे लिखे हैं बच्चों ने साफ खड़े हैं और गुड़ियों तो के बाहर साथ भी महाराज ने तो साफ कहना पड़ा कि संघ चक्र सब ताजे गए हो और नौनिवेयों साफ कहना वाले के दिव्यतम हैं के के रजना दारुण खड़े गए क्योंकि उस सुखदे साथी के चारे बन गए ने दुखदा साथी कौन बने सब सुखदे यार बन गए ने सुखदे मित्र बन गए महाराज सिंह ने सुख में बहु संगे भय दुख में संग न तो, बंदा कह के देंदा फलाना मेरा साथी फलाना मेरा साथी फलाना मेरा साथी पर साहब कहीं कोई तेरा साथी नहीं सब सुख दे साथी और जब तेरे को दुख होगा तू तो चिराग लेके भी साथी लगेगा नहीं लगना तो महाराज ने, ने तो संग सखा सब तज गए नाम दो कहते ने तो साहेब संकट वे मालिक संकट देख है धर्म संकट देख है गुरु संकट देख है तो सेवक भजे तो जरा सेवादार है सिख है सेवक है वो तो आपको गुरु ने गुरु आप ही भजते हैं क्योंकि अनेक ने मैंने कहा कि कला ही नहीं वरती गुरु ने कोई कला नहीं वरताई

गहर गंभीर हो मार्ग से जेड़ा जितना ज्यादा छठेगा औकड़ा ही औकना है इस वास्ते बड़ा औखा है या बह गए या मिट गए रात के सुनसान अगर आते हैं में कहना इकबाल नस्ते कुछ नई सुनसान दिखाई देन कारण बिखड़ा रस्ता पहाड़ी रस्ता है उचाइया ने आम हंगवार जो है ये रस्ता नहीं है तो दुख देखा ने भी बिदावा गुरु गोबिंद जी महाराज निका कह दिता महाराज हूं सात सिख बनी पाइ है।, है तो बिदावा लिख दिता नामदेव का फैसला है गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज की बाणी है साहिब संकट वे सेवक भजे अगर गुरु संकट दे है साहिब संकट दे है तो सेवक आते हूं मैं चढ़िया गुरु तो, तो अंजाम की आंदा है यह गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के बैठे परम भगत श्री नामदेव जी महाराज का फैसला किरम काल में जीवे दो को लगे ज्यादा से दे नहीं सकेगा आयो घट गए अगर उन्हें बहुत द्रोह किया अगर उसने

तो दो फुल लगे दो फुला इना दिया लगाए मान हो लानता पहले ही रहने लोग छुटकारा पाते ही रहने तो दो गल मैं बार बार नाम देव महाराज तो तो में पढ़ता रहा कि जेड़ा धोखा तो रहेगा वक्त सिर मालिक न और खास करके संकट में एक तो ज्यादा नहीं जुगेगा जिन्हें जिन्हें उसने जीना से उसने अपनी घटा ली

गुरुदेव का कहते ही है जो देखो झूठा पूरा है मतलब झूठा का मतलब दुनिया का राम का कसौती है दुख तो हम दुख दे साथ देंदा है कि नहीं तो हम दुख दे शुक्राना कर है के दे कि नहीं तो दुख देखने हम निकट रहेंदा है कि नहीं बस एक कसौती है कबीर कसौती राम की सूखा से के न को राम कसौती सौत है जो मर गई मैं जब इस ढंग गुरु घर का इतिहास पढ़ना तो मैं अजीबो गरीब गल दिखाई है कि देश के दे पुराने वसनीक जड़े सन उन्होंने खास खास मौकों से गुरुआ का साथ नहीं देता खास खास मौके द्रोह की है छल की है कपट है और मैं ये हैरान हो जाना कई दफा देख के कि गुरु का पहला चित्र है राय मुस्लिम है कुछ राय बुलार तो आरंभ हुई इतनी न गुरु नानक ने सच नारा लाया कोई अजय कह रहा है है माता पिता भी कह रहे हैं मू है और आले दुआले पड़ोसी के तो शरीक भी कहें कुछ हैं पर राय बुला नहीं वली अल्लाख तो बने अभी तो भी राय बुला भट्टी खान नाम तो सीधी उन्नत लोग ननकाना साहब दर्शन कर आई गुरुरोवर वाले जब जब दलोश निकलला है तो नालशामले ही है आगे भी बच्चे दान नालसा मनावे है फिर अगो से लेवे बन्ने पाठ का गुरुवर्द्धन देव जी महाराज इस पावन हरि मंदिर के वीर खंडे का पवित्र मसले में है हैरानगी हम भी है मुसलमान है गुरुवर्द्धन सिंह जी महाराज प्रत्यक्ष होदे ने तो इस देश में बड़े संत साधु योगी जनता लेकिन पता चल रहा है सब तो पहले तो उठन का मुस्लिम है अज तो वली अल्लाह पूर्व की तरफ प्रगट होया लिहाजा मैं नमाज भी पूर्व की तरफ करा दिन लहंगे की तरफ नहीं मुस्लिम है और थोड़ा जहां और अगे जाइए गुरु गोविंद सिंह जी महाराज जी फौज के चार सौ खेफे जो अपने चार बच्चे शहीद कराए किसने मुस्लिम है गुरु गोबिंद जी महाराज के मासूम लाडले पकड़वाए किसने गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की कदम कदम से मुखालफत की किसने

काजी भी बैठक थे जिन्हें इस्लामी शराह फैसला करना है। बड़े बड़े नवाब भी बैठे जागरदार भी बैठे सरहंद वजीद भी बैठा। फैसला करना एक सूबा सरहद मुखी है, सरहंद है, काजी है। फैसला आखिरी फैसला होना चाहिए सूबा सरहंद ने गल शुरू की ਮਿਸਤਰੀ ਕਾ ਨੰਦੂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਬਿਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਇਸ ਲੋਜਿਕੀ ਤਾਦਰ। ਕੰਪਨਾਨ ਸੁਚਨਨ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦਾਦੇ ਬੱਚੇ ਆ ਪਰ ਸਾਥ ਨੂੰ ਗੋਇਨੇ ਉਹ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਡੰਗ ਮਾਰਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਹਣੇ ਕੋ ਚਲਦੇ। ਜੁਆਨ ਸੁਚਨਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ। ਸਾਥ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਆ ਪਰ ਸੰਦੇ ਨੇ।

तो मार पद छिड़े मत गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कबूल कर लिया आख्या अति दुष्टा लई जालमा लई जाबर लई सप हां संतान लई भगत लई मजलूम लई मित्र हां रक्षक हां पर

जो जालम नालो लाजमी बदला लेने की कला आऊंगी है इस वक्त साहेब गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने खुले शब्द कबूल कर लिया चाहा सिद्ध के तू बच्चे गांव को सहचा के बाकी बमान दस्तुसी का मार मार कर सपना तो की होया औरंगजेब तू मेरे चार बच्चे मार देते तो सीधा सप खालसा मौजूद है तेन डंगेगा लाजमी डंगेगा Thank you. और औरतू इस जहर सकेंगा। और तो बच नहीं सकेंगे साहिब गुरु तेग बहादुर साहब जी महाराज शहीद था औरंगजेब ने आले दुआले टकराव रहा मेनू थोड़ा अर्खा औरंगाबाद जान का मौका मिलिया उ प्रबंधक मेनु कह लगे गए औरंगजेब की कबर वेखनी है मैं तो जरूर वेखनी औरंगाबाद तक कोई आगमन दस किलोमीटर दूरी पे हुदाबाद देख तो औरंगजेब की कब्र बनी हुई है तो मैं उस कबर में देखा कच्ची कबर है आले दुआले संगमरमर की जाली है नजाम हैदराबाद में बनाई है और परों एक मकबरा है थोड़ी जी दूरी देते फाजा मई दिन किश्ती के पोतरे का

छेड़े मत्थे कबूल किया और गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने छेड़े मत्थे कबूल किया <स्थाँगी> और यह हकीकत है दुनिया में अभी ऐसा कोई दुष्ट मांदरी नहीं पैदा होया जो इस मार के सिर चो जहर फेरे जी जुलमान डांग मार दिए तालमान के दुष्टा डंग मार दो लाजमी डंग मारे लाजमी जो है कटे इस उफार तो अजय दुनिया है देख देख पता नहीं लेकिन सेजी सेजी पता चल रहा। तो मैं ने इस फिर दे फिर दे। फैसला ने फैसला नोट कर लिया दूजे ने तीजे ने चौथे ने करीबन करीबन इस तरह राय आ दिखा तो शीख मौत चाहिए दे दे और सिर्फ नंबर नवाब महिर कोटला पर जब सारे ने फैसला कर लिया भी सतदवे बच्चे ने तो इन्हों का सिर कुछलना भी तकलीफ कर दी थी जो सिर कुछलना है तो इन्होंने दीवारा ने चिण के सिर कुचलना एना வாக்காளர்கள் மேலும் கூட்டம் சிலர் கூட்டம்

ਇਹ ਅਗੜਾ ਦੇ ਇੱਕ ਪਾਨਮ ਦਾ ਚੰਦੇਗੜ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲ ਦੇ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਵਾਦ ਹਕੂਕ ਦਾ ਅਗੜਾ ਤੇ ਇਹ ਸੀ ਇਹ ਮਿਰਲੇ ਕੋਲੇ ਇੰਨਾ ਨਾ ਰਹਾ ਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹਿੰਦੀ ਸੁਣਦਾ ਪਰ ਬੋਲਵਾਂ ਅੰਨਾ ਸਾਨਕਰਾ ਮੌਸਮ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਗੜੇ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਹੁੰਨੋ ਲੱ ਲੈ ਤੇ ਫੜੇ ਜਨੇ ਦਾ ਜਨੇ ਉਹ ਬਸਿਆ ਰਹਿ ਪੜੇ ਮੱਥੇ ਦਾ ਕਿਲਕ ਬਸਿਆ ਰਹਿ तो उम्मत ऐसा सोच सकती है पर जान बुझके कहें कहते रहे, रहे हिंदू कुछ झगड़ा है हिंदू कुछ झगड़ा है गुरु नानक देव जी कहने मूल कूल पकड़ते समझ नहीं बुनियाद बुनियादी समझ नहीं बुनियाद की, अकीकत की। है हकीकत की है और जिथे गुरु नानक देव जी ने यह कह दिता भी हिंदू मूल भूल है हालांकि कुछ होर शब्द ही ने मेरे पात्र नाल चरा दोन કેરાળે મને ખબર નહોતી કે તુરી બંધન છે ને એવા છે મને ખબર નહોતી અને ઓ લવર થી કે પહેલે પાછડે મને આધાર ના મળਦਾ કે કાયદા મે ના કેんだ છે તો જ્યારે સ પાસેથી કે બીસી આ સમજને સોચના એ બડા કામદિલ ગયા બંદા હે નહીં બોલ બેન સાથ તો ભરોસા રાખના છે વાલે તો ગુરુવાને સરદાર રાખને વાલે સાહી دارુને

पुष्टि कर देने कौन भगत और श्री नाम देव किंतु अन्ना पुरुषो काना दोहा से ज्ञानी ज्ञान इतनी गल भी स्पष्ट है कि नामदेव हिंदू घराने का है इतनी गल भी स्पष्ट है कि नामदेव बचपन में छोटी उम्र के कृष्ण का पुजारी रहे बाप ब्रह्म का पुजारी होया व्यापक प्रभु परमात्मा का पुजारी होया

नाम लेगा बिल्कुल अंधा अब हो गई दो साल तो जड़िया मंगा तो दो साल तो साढ़े कौन लीडर जो कह रहे तो देख एक लफ्ज भी ऐसा नहीं कि इंडे से झगड़ा एक लफ्ज भी ऐसा नहीं है लेकिन शोर मचाया रेडियो ने टीवी ने टीवी का ना रखे इन्होंने

ਫਟਾਦਾ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਉਹੀ ਜਿਹੀ ਕਵਸਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਦੇਖੀ ਸਦੀ ਦਾ ਯੋਗ ਹੈ ਲੋਕ ਗਿਆਨ ਹੈ ਉਹ ਜਨਕ ਬੋਤ ਬਣੇ ਸਮਝ ਲੈਨੇ ਉਸ ਜਮਾਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਜਦ ਮਨੁੱਖ ਜੰਗਨਾ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸਾਂ ਕੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜੰਗਲੀ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਦ ਪੁਰਾਣੇ ਜਮਾਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਐਨਾ ਚੋਕ ਇਸੇ ਸੇ ਤੋਂ ਸੁਨੇ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿਸਨੇ ਕਬੂਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਸ ਕੋ ਮੰਨਣਾ ਕਰਦੀਆਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਅਨੇਕਾਂ ਇਸ ਢੰਗ ਦੇ ਕੁਝ ਲੋਰ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਇਹ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਲੱਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਦੇਖਣ ਲੱਗੇ ਗੱਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਆ ਰਹੀ ਹੈ सच होले होले दिखाई दे रहा है मैं तो ठीक है शुक्र है थोड़ी धुंधलिया अखा च थोड़ी थोड़ी रोशनी आने लगी सामू सच दिखाई देने लग पे सामू जो असलीयत का बोध जो है आने लग पे वरना आज काल तो ऐसा देखने आज काल तो मुराद गुरु नानक देव जी महाराज तो मुखालफत आरम इंदू वन्ना तुरकू काना ईश्वर सच वास्तविक जी जी सच सच सचाई मई टेकता सच्चाई की है ये बारे सोचने की कोशिश नहीं करता और सच के हक नारा बुलंद करने की जो है कोशिश तो नहीं कर रहा और खास करके पंजाब के समय समी कुछ माशा अखबार ने ता इस ढंग झूठ बोलिया कहना ही पाया रोम रोम में झूठ इतना समाध है कि सच करना ले बहुत है। और उस झूठ का ही पसारा समुचे देश गलत तस्वीर जो बड़े सोहने ढंग सौ साल गुरु नानक गुरु गोबिंद जी महाराज ने तमीर की बनाई थ उतारी से ओनू इन्होंने दागी किया झूठ बोल बोल के झूठ लिख लिखे

और खुना करनी पांच सौ साल का सुनहरी इतिहास इन्हों दो साल दुआधार झूठे प्रचार ने दागे खड़े चरण बेनती करा कि दो साल वि झूठ बोल के जोड़ा सा इतिहास दावे है असिंग साहबान की बुलाई हुई इस कन्वैनशन वक्त से समर्थन दे के उन्होंने जेड़े राग इन्ह ने दो साल झूठ बोल बोल रन जिस आए उसका प्रभाव कबूल करता है मन परमात्मा ने नहीं पदार्थ के ने पदारथ का प्रभाव जैदा पदारथ जूठे जूठे पदार्था का जिन्होंने ज्यादा प्रभाव है तो आज भी गुरु साथ नहीं दे रहे आज भी पंथ साथ नहीं दे रहे तो फिर मैं लवज दोहरा देव साहेब संकट वे सेवक भज चिरम काल ने जीवे दो मालिक संकट देश है पंथ संकट देश है गुरु संकट देश है तुम अज नशे के भज बड़े बड़े संत मंद डेरे रार इस देश दे उम्मत मौजूद ने जिन्होंने कदम दे मथा टेकदी थकते नहीं खुना करने हम देखना है कि इस विफता के समय कौन कौन सा सिर्फ अपनी पूजा ही करानी है सिर्फ मस्तक इन्होंने अपने कदमता के समय साथ देने? इस सारे सद् पत्र दता गया राजचारक प्रबंधक संतान मानता तमाम गुरमत हतेशिया सद्दा दिता गया इतो यह दो लवस जो है इस वर्न करा रहा कौन साथ दे रहा है? कौन आएगा कौन आदा नारा जो है मार बे